हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज मैं जिस प्रोडक्ट का रिव्यू करने जा रहा हूं वह एक कफ सायरप है। इसका ब्रांड नेम अस्ताकाइंड LS एक्सपेक्टोरेंट कोला शुगर फ्री सायरप है। रिव्यू को करूं स्टार्ट, इसके पहले करूंगा आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक आ जाएँ और आप मेरा कोई भी वीडियो को मिस ना करें। फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखें, अधूरी जानकारी आपके लिए हानिकारक हो सकती है। आइए फ्रेंड्स, रिव्यू को कंटिन्यू करते हैं। बात करें अगर इस प्रोडक्ट के मैन्युफैक्चरर की, तो इसे मैनकाइंड फार्मा लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। अब बात करते हैं कंपोजिशन अस्ताकाइंड LS एक्सपेक्टोरेंट कोला शुगर फ्री के बारे में। तो फ्रेंड्स, इसमें एम्ब्रोक्सोल 30 mg पर 5 ml, लिवोसाल्बुटामोल 1 mg पर 5 ml और गुआइफेंसिन 50 mg पर 5 ml की मात्रा में उपलब्ध है। बात करते हैं इस प्रोडक्ट के प्राइस के बारे में। तो फ्रेंड्स, 100 ml की एक बॉटल 71 रुपीज़ की मार्केट में उपलब्ध है। डिफरेंट फार्मा ऐप के द्वारा आप इसे कुछ कम कीमत पर ही परचेस कर सकते हैं। अब देखते हैं इस प्रोडक्ट के कुछ कम ब्रांड्स के बारे में। क्या वैकल्पिक ब्रांड्स हैं जिन्हें आप इस प्रोडक्ट के न मिलने की स्थिति पर परचेस कर सकते हैं? तो फ्रेंड्स, मैकबेरी LS एक्सपेक्टोरेंट, जिसे मैक्लियर्स फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। रेस्पिक्योर LS एक्सपेक्टोरेंट, जिसे कोरोना रेमेडीज़ प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। विस्कोडीन LS प्लस एक्सपेक्टोरेंट, जिसे वोकहार्ट लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। ब्रोजिडेक्स LS किड एक्सपेक्टोरेंट, जिसे वोकहार्ट लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। और टस्पेल LS1 एक्सपेक्टोरेंट, जिसे इंडोको रेमेडीज़ के द्वारा बनाया जाता है। ये कुछ ऐसे डिफरेंट ब्रांड हैं जो सेम कंपोजिशन के साथ मार्केट में उपलब्ध हैं। आप इस ब्रांड के न मिलने की स्थिति पे इन ब्रांड्स को भी परचेस कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं अस्ताकाइंड LS एक्सपेक्टोरेंट के मुख्य इस्तेमाल के बारे में। तो जैसे नाम से ही आप जान सकते हैं, यह एक एक्सपेक्टोरेंट है, यानी यह बलगम वाली खांसी के निपटान के लिए इस्तेमाल किया जाता है। फ्रेंड्स, ड्राई कफ के लिए अलग कंटेंट होते हैं, ड्राई कफ के लिए यह प्रयुक्त नहीं होता है। बात करते हैं अस्ताकाइंड LS एक्सपेक्टोरेंट के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट के रूप में नॉजिया, वॉमिटिंग, डायरिया, स्टमक अपसेट, स्टमक पेन, एलर्जिक रिएक्शंस, डिजीनेस, हेडेक, रेसेस, आर्टिकेरिया, ट्रेमर्स, पाल्पिटेशन, मसल क्रैम्प्स, इंक्रीज हार्ट रेट इत्यादि का होना पाया गया है। फ्रेंड्स, दवा को निर्धारित खुराक और अवधि के अनुसार इस्तेमाल करना चाहिए। डॉक्टर के अकॉर्डिंगली ही मेडिकेशन करना चाहिए। पहले एक्सपायरी डेट चेक करना चाहिए, इसके बाद लेवल की जांच करना चाहिए। इस्तेमाल करने के पहले सिरप को अच्छी तरह से हिलाना चाहिए और उसके बाद मेडिसिन को एक निश्चित समय पर इस्तेमाल करना चाहिए, जिससे यह अधिक इफ़ेक्टिव रहती है। फ्रेंड्स, अब देखते हैं इसके जो कंटेंट होते हैं उनका क्या कार्य होता है। अस्ताकाइंड LS 3 दवाओं का एक मिश्रण होता है, जिसमें एम्ब्रोक्सोल, लिवोसाल्बुटामोल और गुआइफेंसिन होता है। इसका उपयोग बलगम के साथ खांसी के उपचार में किया जाता है। एम्ब्रोक्सोल एक म्यूकोलाइटिक होता है, यह म्यूकस को गलाता है और ढीला करता है, जिससे खांसी को दूर करना आसान होता है। लिवोसाल्बुटामोल एक ब्रोंकोडायलेटर है और यह वायुमार्ग की पेशियों को आराम देता है, जिसके कारण वायुमार्ग चौड़ा होता है। गुआइफेंसिन एक एक्सपेक्टोरेंट है, यह बलगम के चिपचिपाहट को कम करता है और इसे वायुमार्ग से हटाने में मदद करता है। फ्रेंड्स, जनरली अस्ताकाइंड LS का उपयोग करना सुरक्षित होता है, परंतु कुछ रोगियों में मितली का होना, उल्टी का होना, दस्त का लगना, पेट दर्द होना, एलर्जिक रिएक्शंस का होना, चक्कर आना, सिर दर्द होना, दाने निकलना, पित्ती निकलना, कपकपी आना, मांसपेशियों में ऐंठन और हृदय गति में वृद्धि जैसे कुछ आम दुष्प्रभाव देखने में पाए जा सकते हैं। इसलिए दवा लेने के पश्चात अगर किसी भी प्रकार की समस्या का आप अनुभव कर रहे हैं तो अपने डॉक्टर को आप अवश्य सूचित करें। फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही है। आपको एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा कि यह केवल आपकी जानकारी के लिए है। किसी भी प्रकार की दवा का सेवन करने के पहले डॉक्टर की सलाह आप अवश्य लें। इस सायरप से संबंधित अगर आपके कुछ एक्सपीरियंस है तो कमेंट सेक्शन में आप उन्हें ज़रूर शेयर करें। इस वीडियो में बस अभी इतना ही। किसी अन्य अच्छे टॉपिक के साथ फिर अब तक मैं उपस्थित होता हूँ। तब तक के लिए गुड बाय। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।